और देखिए जिस तरह से हमने एसी को साइड में झुकाया हुआ है, आपको इस तरह से एसी को साइड में भी नहीं झुकाना है, क्योंकि कई बार क्या रहता है कि कंप्रेसर की जो लैग रहती है वो उनमें कंप्रेसर कसा हुआ नहीं रहता है, जिसकी वजह से कंप्रेसर गिर सकता है और आपका कंप्रेसर अगर एसी से गिर गया उसके पाइप वगैरह सब टूट जाएंगे और एसी की गैस भी निकल जाएगी और आपको चोट भी लग सकती है। इसलिए कई बार हम कई चीजों को देखने के बाद ही एसी को साइड में टेढ़ा करते हैं। वैसे ये साइड में टेढ़ा करना ठीक नहीं है।